तो दोस्तों ये बंदा यूट्यूब पर बहुत ही क्रेजी वीडियो देखता है। उसमें दिखाया जाता है इस गैजेट की मदद से हम रीढ़ की हड्डी को बहुत ही आसानी तरीके से फोड़ सकते हैं। इस वीडियो को देखकर आपकी तरह इस बंदे को विश्वास नहीं हुआ। ये वीडियो रियल है या फेक उसे चेक करने के लड़का ऑनलाइन इस गैजेट को मंगा लेता है और वीडियो में जैसे दिखाया जाता है सेम उसे ट्राई करने लगता है। क्या इसका भी गैजेट उसे रीढ़ की हड्डी को फोड़ पाएगा कि नहीं, इसे जानने से पहले यार जिस बंदे को भी चॉकलेट खाना पसंद है वीडियो को लाइक करे, जिस बंदे को केक खाना पसंद है चैनल को सब्सक्राइब करे और जिस बंदे को केक और चॉकलेट दोनों खाना पसंद है कमेंट में अपना नाम बताए। जैसे ही लड़का इस गैजेट की मदद से रीढ़ की हड्डी को फोड़ने की कोशिश करता है तो उसकी भी रीढ़ की हड्डी उसी तरह बहुत ही गजब तरीके से फूट जाती है। मतलब गजब यार।